हाय फ्रेंड, तो ये देख सकते हैं हमारे पास यूबोन कंपनी का है ये स्पीकर। और इसका मॉडल नंबर है S12। और इसमें दिक्कत ये है कि इसका साउंड नहीं आ रहा है। और यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है मिनी बम। और यहाँ पर लिखा हुआ है ये 20 वाट का है ये। और चलिए मैं इसको आपको ओपन करके दिखाता हूँ कि क्या दिक्कत है इसमें। तो देख सकते हैं यहाँ पर ये इसका माइक है, ये इसका डाटा केबल है। यहाँ पर देख सकते हैं ये केबल है और ये इसका माइक है। तो यहाँ पर हमें इसको निकाल रहे हैं। और ये देख सकते हैं इतना मॉडल इसका अच्छा लग रहा है हमको। इसका बहुत अच्छा का कलर है। और यहाँ पर देखते हैं इसको ऑन कर करके, यहाँ पर देख सकते हैं स्विच दिया हुआ है। इसको ऑन करते हैं तो यहाँ पर देख सकते हैं ये लाइट तो चल गया है, बस साउंड नहीं आ पा रहा है इसमें। तो साउंड का इसके अंदर दिक्कत है। तो अभी हम इसको ठीक करके आपको दिखाएंगे कि क्या दिक्कत है इसके अंदर। इसमें साउंड की दिक्कत है और इसके अंदर से कुछ आवाज़ भी आ रहा है। देख सकते हैं यहाँ पर इसका ज़्यादा स्पीकर सारा यहाँ पर निकल गया है। तो अभी इसको हम ठीक करते हैं। यहाँ से इसको सबसे पहले बंद कर लेते हैं और इसको यहाँ पर रखते हैं। और इसको हमने अब इसको फटाफट खोलते हैं और देखते हैं कि क्या दिक्कत है। यहाँ पर देख सकते हैं सारा स्क्रू को यहाँ पर हम खोलते हैं फटाफट से। यहाँ से हम खोल लेते हैं इसको। यहाँ पर देख सकते हैं इसका स्क्रू सारा दिया हुआ है। इसको छोड़ते हैं बाद में, पहले इसको टाइट करते हैं, बाद में खोलेंगे इसको। हम पहले स्पीकर को देखते हैं क्योंकि इसका साउंड नहीं आ रहा था, स्पीकर से बाहर टूटा होगा था। तो पहले यहाँ से हम देख लेते हैं। यहाँ पे स्क्रू पर यहाँ पे इसको हम खोल लेते हैं और उसके बाद स्पीकर को यहाँ से हम बाहर निकालने की कोशिश करते हैं। तो देख सकते हैं यहाँ पर हमने इसको निकाल दिया, पर यहाँ से जो इसका वायर है टूट चुका है। यहाँ से देखिए इसका दोनों वायर यहाँ से टूट चुका है। तो इसमें हम फिर से और सोल्डिंग का करेंगे। और ये इसका स्पीकर वायर है। तो देखिए यहाँ से दिक्कत है। तो यहाँ से हम इसको थोड़ा सा छील लेते हैं और छीलने के बाद अभी इसको हम सोल्डिंग का करेंगे। देखिए यहाँ से हमने इसको छील लिया है। जितना कचरा सब बाहर कर लेते हैं और उसके बाद देखते हैं कि कहाँ से इसका टूटा। देखिए यहाँ पर इसका स्क्रू यहाँ से टूट चुका है। 4 स्क्रू पर 4 स्क्रू इसका निकल गया है। तो इसमें हम नया स्क्रू को भी फिट करेंगे। पहले देख लेते हैं इसका स्क्रू। देखिए ये छोटा स्क्रू का थोड़ा सा उजाला करते हैं ताकि आप लोगों को अच्छे से दिखे। इसका स्क्रू हम खोज लेते हैं, फिर हम अभी इसमें कसेंगे फिर। और इसका देखेंगे अभी क्या आवाज़ आ रहा है इसके अंदर से। स्पीकर तो देख के बहुत अच्छा लग रहा है। इसका मॉडल हमको बहुत पसंद आया है। और इसको अभी हम आपको चालू करके दिखाएंगे इसको। सबसे पहले इसको हम सोल्डरिंग कर लेते हैं। तो यहाँ पर हमने सोल्डरिंग किया है। अब इसको फिट करते हैं हम और इसको फटाफट से कसेंगे। फिर उसके बाद अभी चेक करेंगे इसको हम। पहले इसको अच्छे से हम टाइट कर देते हैं। और ऐसे से इसको देख लेंगे हम मजबूती से हम कसेंगे ताकि दोबारा ना निकले इसमें से।
अब इसको हम यहाँ पर पैक करेंगे। देखिए मैंने यहाँ पर हमने इसको पैक कर लिया। अब इसको यहाँ से ऑन करते हैं और देखते हैं इसका साउंड कैसा है। लाइफ में लाए म्यूजिक, म्यूजिक में लाए लाइफ। न्यूबॉर्न, बोर्न टू बी फ्री। ब्लूटूथ मोड। तो ये देख सकते हैं इतना मस्त इसका आवाज़ आ रहा है और ये बिल्कुल ओके हो गया। कोई आवाज़ नहीं, सिर्फ इसका स्पीकर से दिक्कत था तो हमने यहाँ पर ठीक कर दिया है। और इसको यहाँ से हम बंद करते हैं और फिर इसको ऑन करते हैं। तो लाइफ में लाए म्यूजिक, म्यूजिक में लाए लाइफ। न्यूबॉर्न, बोर्न टू बी फ्री। ब्लूटूथ मोड। बहुत अच्छी इसकी आवाज़ है और ये 20 वाट का है, इसलिए इसकी आवाज़ बहुत क्लियर आ रही है। ये बिल्कुल ठीक है।